अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू लाइवली कुकिंग। आज हम बनाने जा रहे हैं पिज़्ज़ा पार्सल। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही डिलीशियस बनता है ये पिज़्ज़ा पार्सल, और मैं आप लोगों को दो तरह से बनाना सिखाऊंगी, यानी कि ओवन में और बिना ओवन के साथ। ये देखिए कितना टेस्टी और डिलीशियस बना है। तो सबसे पहले हम इसकी फिलिंग स्टार्ट करेंगे। फिलिंग बनाने के लिए हम 3 से 4 खाने के चम्मच ऑयल डालकर, एक फ्राइंग पैन में ऑयल डालकर गरम करेंगे। और ऑयल डाल लेने के बाद हम इसमें प्याज शामिल करेंगे। तकरीबन 2 मीडियम साइज़ की प्याज हम लेंगे और इसे चॉप कर लेंगे। फ्राइंग पैन में ऐड करेंगे और इसके बाद हम इसे सौटे फ्राई करेंगे, यानी कि बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करेंगे। 1 खाने का चम्मच हम इसमें मक्खन शामिल करेंगे और इसे भी साथ साथ फ्राई करते जाएंगे। थोड़ा सा फ्राई कर लेने के बाद हम इसमें अदरक और लहसुन का पेस्ट शामिल करेंगे, 1 खाने का चम्मच। और इसे भी हम अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे। इसके बाद हम इसमें चिकन शामिल करेंगे। चिकन 400 ग्राम है और इसे मैंने उबालकर रेशे इसके कर लिए हैं। सिंपल आपने 400 ग्राम चिकन लेना है बोनलेस, और इसे उबालकर आपने इसके रेशे कर लेने हैं। ये भी हम इसी में शामिल करेंगे और अच्छी तरह से फ्राई। अब हम चिकन में नमक शामिल करेंगे। नमक आप 2 टीस्पून या फिर हस्बे ज़ायका ऐड कर लें। और इसके साथ ही हम इसमें लाल मिर्चों का पाउडर शामिल करेंगे। मैं 2 टीस्पून इस्तेमाल करी हूँ, अगर आपको कम पसंद हो तो आप कम डाल सकते हैं। अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और थोड़ा सा फ्राई करेंगे। फ्राई कर लेने के बाद हम इसमें 2 खाने के चम्मच मैदा शामिल करेंगे। इस तरह साइड पे हम ऐड करेंगे और हल्का हल्का सा हम इसे भून लेंगे ताकि मैदे का कच्चापन ख़त्म हो जाए। और इसके बाद हम इसमें तकरीबन 1.5 कप यानी कि 1.5 कप हम इसमें यखनी शामिल करेंगे। चिकन को हमने बॉईल किया था तो उसकी यखनी है ये। यखनी ऐड कर लेने के बाद हम इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और थोड़ा सा फ्राई करेंगे ताकि ये अच्छी तरह से थिक हो जाए। मिक्सचर थिक होना शुरू हो गया है और अच्छी तरह से फ्राई हो गया है। अब हम इसमें हरी मिर्चें शामिल करेंगे। 2 अदद हरी मिर्चें लेकर और उसे चॉप करके हमने इसमें ऐड कर लेना है। आप अपनी मर्जी के हिसाब से ऐड कर सकते हैं। और इसके बाद हम इसमें हरा धनिया शामिल करेंगे। तकरीबन 1 से 2 खाने के चम्मच हरा धनिया हम शामिल करेंगे। और 1 टीस्पून हम इसमें लाल मिर्चों का ब्लैक पेपर यानी कि काली मिर्चों का पाउडर हम इसमें ऐड करेंगे। सारी चीज़ों को हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और थोड़ा सा फ्राई करेंगे। एक खाने का चम्मच यहाँ पर हम इसमें हॉट सॉस ऐड करेंगे। ये ऑप्शनल है, अगर आप ऐड करना चाहते हैं तो ऐड कर सकते हैं, थोड़ा सा स्पाइसी बनाने के लिए। अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और बस ये मिक्सचर हमारा तैयार है। इतना थिक होना चाहिए। देखिए ये कंसिस्टेंसी होनी चाहिए।
और अब हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसे अच्छी तरह से ठंडा कर लेंगे। ये है पिज़्ज़ा डो। इसकी रेसिपी ऑलरेडी मैं आप लोग को दे चुकी हूँ और इसकी रेसिपी का लिंक मैं वीडियो के एंड में और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों के साथ शेयर कर लूँगी। और वो जो क्वांटिटी मैंने आपको बताई है वीडियो में, तो उससे आधी क्वांटिटी में आपने लेना है ये, यानी कि वो मैंने आपको 1 किलो मैदे का बताया था और आधा किलो मैदे का आपने इस तरह से बना लेना है। अगर आप 1 किलो का बनाना चाहते हैं तो आप ज़्यादा भी बना सकते हैं, फिर आप 2 पिज़्ज़ा बना लें। तो इस तरह से हम इसे बेल लेंगे और चौकोर हमने बेलना है और इसकी क्रस्ट जो है वो हमने पतली ही रखनी है। इसके बाद हम इसके ऊपर पिज़्ज़ा सॉस लगाएंगे। पिज़्ज़ा सॉस की रेसिपी भी ऑलरेडी मेरे चैनल पर मौजूद है, लिंक मैं आपको वीडियो के एंड में और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। और अगर आप पिज़्ज़ा सॉस नहीं लगाना चाहते तो आप सिंपल इसके ऊपर चिली गार्लिक सॉस लगा लें हस्बे ज़रूरत। ऊपर से लेकर नीचे तक हम इस तरह लगाएंगे और जो नीचे की साइड है तो उसे हम छोड़ देंगे। पिज़्ज़ा सॉस लगा लेने के बाद हम इसके ऊपर चिकन का मिक्सचर लगाएंगे। 3 सी लेयर आपने चिकन के मिक्सचर की लगा लेनी है। और याद रखें चिकन का मिक्सचर जो है वो अच्छी तरह से ठंडा होना चाहिए। अगर आप गरम लगाएंगे चिकन का मिक्सचर इसके ऊपर तो ये पिज़्ज़ा फट जाएगा, ठीक नहीं रहेगा। चिकन का मिक्सचर अच्छी तरह से लगा लेने के बाद हम इसके ऊपर थोड़ी सी मोज़रेला चीज़ शामिल करेंगे। ये श्रेड की हुई मोज़रेला चीज़ है। अगर आप चाहे तो आप मोज़रेला और चेडर दोनों का यूज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ पर सिर्फ मोज़रेला चीज़ इस्तेमाल कर रही हूँ। और इसके बाद हम इसे रोल करेंगे और रोल करके हम एक तरफ लेकर आएंगे और इसके बाद हम इसे कट करेंगे स्क्वायर्स में। इस तरह से स्क्वायर्स में कट कर लेने के बाद हम इसे बेकिंग ट्रे में रखेंगे। बेकिंग ट्रे में ऑलरेडी मैंने बटर पेपर लगाया हुआ है। अगर आपके पास बटर पेपर नहीं है तो आप सिंपल इसके ऊपर थोड़ा सा मैदा छिड़क दें और इसके बाद ब्रश की मदद से हम इसके ऊपर फेंटा हुआ अंडा लगाएंगे। अंडा लगा लेने के बाद हम इसके ऊपर थोड़ा सा हरा धनिया और ऑरिगेनो इस तरह से स्प्रिंकल करेंगे और थोड़ी सी चीज़ लगाएंगे। ओवन को हमने प्रीहीट कर लेना है, या अगर आपके पास ओवन नहीं है आप पतीले में बेक करना चाहते हैं तो आप पतीले को प्रीहीट कर लें 20 मिनट तक। पतीला हमारा प्रीहीट हो चुका है। लो फ्लेम पर 20 से 25 मिनट तक हमने इसे प्रीहीट कर लेना है और इसके बाद हम इसमें अपने बेकिंग ट्रे को रखेंगे। तो 2 पिज़्ज़ा पार्सल जो है वो मैं बिना ओवन के बना रही हूँ और तकरीबन 2 से 3 मैं ओवन में रख चुकी हूँ ऑलरेडी। ओवन को आपने 160 डिग्रीज़ पर प्रीहीट कर लेना है 20 से 25 मिनट और इसके बाद 160 डिग्रीज़ पर आपने इसे तकरीबन 20 से 25 मिनट के लिए बेक करना है और पतीले में भी आपने 20 से 25 मिनट ही इसको बेक करना है। तो तकरीबन 25 मिनट हो चुके हैं और ये बेक हो चुका है अच्छी तरह से। अब फ्लेम जो है वो हम ऑफ़ कर देंगे और तकरीबन 5 से 6 मिनट हम इसे ऐसे ही पड़े रहने देंगे पतीले में। इससे ये होगा कि ऊपर थोड़ा सा कलर आ जाएगा। अगर आप चाहते हैं तो कि ऊपर से इसका अच्छी तरह से गोल्डन कलर आ जाए तो आपने इसके ऊपर चीज़ नहीं लगानी। ये पिज़्ज़ा पार्सल हमारे तैयार हैं। ये मैंने ओवन में तैयार किए हैं। इसे मैं आपको कट करके दिखाती हूँ।
और इसके बाद मैं आपको बिना ओवन के दिखा रही हूँ। ये बिना ओवन के बेक किए हुए हैं। इसे भी मैं आपको कट करके दिखाऊंगी। बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही परफेक्ट बना हुआ है। देखिए अंदर से भी बेक हो गया है और नीचे से भी इसकी ज़बरदस्त सी लुक आई है। नीचे से भी ये अच्छी तरह से बेक हो गया है। बहुत ही सॉफ्ट बना है, बहुत ही टेस्टी और बहुत ही डिलीशियस बना है। तो आप भी इसे बनाइए, ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे फीडबैक ज़रूर दीजिए। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो इसे थम्स अप दीजिए और शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ। इसके साथ ही अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मज़ीद अच्छी अच्छी रेसिपी सीखने के लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। और साथ ही अगर आपने अभी तक मेरे दूसरे चैनल लाइफस्टाइल विद लाइवली कुकिंग को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे दूसरे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। दुआओं में याद रखिएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग। टेक केयर। अल्लाह हाफिज़।